हेलो तो जय माता दी दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक कि अगर आप फनी वीडियो बनाते हैं तो उसके लिए आपको फनी कंटेंट कहाँ से मिलेगा। तो मेरा नाम है रेनू और आप देख रहे हैं रेनू कुशवाहा ऑफिशियल चैनल। तो वेलकम टू माय चैनल दोस्तों। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आगे ही मैं आपके लिए ऐसे बहुत सारे टॉपिकफुल कंटेंट लाती रहूंगी। मैं आपके लिए जो भी कंटेंट लाऊंगी वो हमेशा रियल लाऊंगी। मैं कहीं यहाँ से उठा के फेक कंटेंट आपके लिए नहीं लाऊंगी। तो आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं और मेरा चैनल देख सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। तो मैं आपको बताती हूँ कि आप जो कॉमेडी साउंड होता है जो हम वीडियो पे ऐड करते हैं, पंच, स्लैपिंग, लाफिंग, हंसने वाला, वो हम कहाँ से करेंगे। तो उसके लिए हम जाएंगे प्ले स्टोर पे। तो मैं आ गई हूँ प्ले स्टोर पे। वो एक ऐप है तो आपको ऐप डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे आपको लिखना है नाइजेरियन साउंड इफेक्ट। तो आ गया नाइजेरियन कॉमेडी साउंड इफेक्ट, ये आ गया। तो ये फर्स्ट वाला हम डाउनलोड कर लेंगे। इसको डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको इससे संबंधित कोई भी ये प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको उसका 101% जवाब जरूर दूंगी। तो अब इसको ओपन कर लेते हैं। ये हो गया इंस्टॉल। इसको ओपन कर लेती हूँ मैं। ये आपको तो ये वाला यहाँ पर डाउनलोड लिखा है, डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा ये, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बता दिया आपको कॉमेडी ऑडियो कहाँ से ले लेना है। एक तो ये, दूसरा आप जो ऐप यूज़ करते हो एडिटिंग के लिए उसमें भी कुछ उसके कुछ इफेक्ट्स होते हैं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।